क्रिश जी आपके लिए शायरी जरा ध्यान से सुनिएगा। बहुत ही प्यार से लिखे हैं शायरी को जी। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। क्रिश जी पहली मोहब्बत के लिए दिल जिसे चुनता है। क्रिश जी पहली मोहब्बत के लिए दिल जिसे चुनता है, वो अपना हो या ना हो पर दिल पर राज हमेशा उसी का रहता है। वो अपना हो या ना हो पर दिल पर राज हमेशा उसी का रहता है। क्रिश जी खूबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है कि खूबसूरत सा एक पल किस्सा बन जाता है, जाने कब कौन जिंदगी का हिस्सा बन जाता है। हिस्सा बन जाता है। कुछ लोग जिंदगी में मिलते हैं ऐसे जिनसे कभी न टूटने वाला एक अटूट रिश्ता बन जाता है।